क्या आप जानते हैं कि कबूतर सिर्फ आम पक्षी नहीं है? ये 80 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकते हैं और सैकड़ों किलोमीटर दूर से भी अपने घर का रास्ता पहचान लेते हैं। कबूतर दुनिया के उन गिने चुने जानवरों में से हैं जो खुद को आईने में पहचान सकते हैं। इतना ही नहीं, सफेद कबूतर को शांति और प्यार का प्रतीक माना जाता है और हाँ, ये अपने जोड़े के साथ जिंदगी भर रहते हैं। वाकई कमाल के जीव हैं। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए चैनल जानकारियां को सब्सक्राइब करना मत भूलें।